हेलो एवरीवन, आज दुकान में कस्टमर का सेट आया हुआ है ओप्पो का A16। ये लोगो पे आ रहा है, ऑन ऑफ हो रहा है, बूटिंग इशू ले रहा है। आइए इसको रिपेयर कर। इस सेट में बूटिंग इशू ले रहा है, ऑन ऑफ हो रहा है बार बार। सबसे पहले इसको स्विच रिपेयर करके देखते हैं। अगर रिपेयर हो करने का बाद अगर ठीक हो गया तो ठीक है, नहीं तो सॉफ्टवेयर करेंगे। सॉफ्टवेयर से भी अगर नहीं हो रहा है तो बैटरी चेंज करके देखेंगे। सबसे पहले सेट खोलते हैं, उसके बाद स्क्रू वगैरह खोलेंगे, उसके बाद देखते हैं। ऑन ऑफ पत्ता में शॉर्टिंग था, जिसका वजह से मोबाइल ऑन ऑफ हो रहा था। तो हमने मार्केट से ऑन ऑफ स्विच परचेज किया, ऑन ऑफ पत्ता परचेज किया, फिर लगाया तो भी ऑन ऑफ हो रहा था। तो फिर बैटरी में फ्यूज को शॉर्ट किए जंपर वायर के थ्रू। उसका बाद करने का बाद देखिए सेट प्रॉपर काम करने लगा है। उसके बाद सेट को हमने पैक कर दिया है।